हरनाई से मोहम्मद आरिफ तरीन ज़लज़ला मुतासरीन की बहाली अवलीन तरजीह। हाजी नूर मोहम्मद खान दुमुड़ का वजारत का हल्फ उठाने के बाद ज़लज़ला मुतासरीन के वफ्द से गुफ्तगू। ज़लज़ला मुतासरीन के घरों को दोबारा तामीर करेंगे। ज़लज़ला मुतासरीन जिस मुश्किल से दो चार मुझे एहसास है। 7 अक्टूबर को ज़लज़ला हरनाई बड़े पैमाने पर जानी व माली नुकसान हुआ है। सैकड़ों घर मलबे का ढेर में तब्दील हो चुके हैं। ज़लज़ला मुतासरीन की बहाली मेरी अव्वलीन तरजीह है। ज़लज़ला मुतासरीन के सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक मुतासरीन को इमदादी चेक देंगे। वज़ीर आला मीर अब्दुल कदूस पज़िंजो जल्द हरनाई का दौरा करेंगे। वज़ीर आला नुकसानात का जायजा, जहाँ बहक अफराद के लवाहिकीन से फातह ख्वानी और इमदादी चेक भी देंगे।